नाजरीन हजरात चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकन जरूर दबा दीजिए ताकि आने वाली वीडियो। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लज़ी नज़ल अल-फ़ुर्क़ान अला अब्दिही लियकून लिलआलमीन नज़ीरा والصلاة والسلام على خير البرى قدر التجا صدر العلا نور الهدى كف البرى سيدنا وشفيعنا وحبيبنا ونبينا ومولانا محمد المصطفى وعلى آله أولي الصدق والصفا وأصحابه نجوم الهدى ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الجزاء ما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أحب الله لما يغدوكم من نعمه وأحبوني لحب الله وأحب أهل بيتي لحبي أو كما قال عليه الصلاة والسلام وقال الله تعالى في شان حبيبه ونبيه ورسوله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا شفيعنا وبارك على حبيبك سيدنا وشفيعنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم منبع العلم والحلم والحكم وعلى وارث حاله ومظهر كماله سجدي ومرشدي ووسيلتي وحمايتي غوث الأعظم واسع اللطف وبحر الهمم وبارك وسلم سرپرست اجلاس حضرت سید شاہ یوسف پیر قادری المعروف پیرا جانی صاحب قبلہ مدظلہ العالی سرپرست محترم حضرت مولانا سید شاہ قلیل اللہ قادری الحیدری صاحب قبلہ مدظلہ العالی صدر اجلاس حضرت علامہ محمد مصطفیٰ کمال پاشا نقشبندی قادری صاحب قبلہ مدظلہ العالی و عزیز محترم حضرت مولانا عبدالعلی صدیقی قادری صاحب مدظلہ العالی و جمیع علماء کرام بزرگان ملت نوجوان دوستو پس پردہ تشریف فرما میری ماؤں اور بہنوں محرم الحرام کا مہینہ ہے اور روزانہ پابندی ہر روز پابندی کے ساتھ مختلف علاقوں میں مجھے حاضری کا موقع نصیب ہو رہا ہے حضرت خواجہ بندہ نواز کے سدراس قدس اللہ تعالیٰ سر العزیز کے روزے پر بھی حاضری ہوئی، بڑی بارگاہ میں بھی ہوا خطاب، چھوٹی خانقاہ میں بھی خطاب ہوا، عزیزان گرامی قدر اس کے علاوہ حیدرآباد میں اور سرگپا میں اور مختلف علاقوں میں مسلسل دورے چل رہے ہیں، مگر میں آپ کو بتاؤں کہ 12:30 بجے کہیں مجھے مائک نہیں دیا گیا۔ عزیزان گرامی قدر 12:30 بجے تو جلسہ ختم ہو جایا کرتا ہے، مگر یہ گنگاوتی کا ٹرینڈ میں نے عجیب دیکھا ہے کہ 12:30 بجے پورے جوش کے ساتھ یہ نعرے بھی لگاتے ہیں اور عقیدتوں کا اظہار بھی کرتے ہیں۔ گنگاوتی کے لوگ عجیب ہیں، عام طور پر یہ وقت ایسا ہوتا ہے کہ منہ کھلتا ہے اور آنکھیں بند ہوتی ہیں اور سر ڈھڑکنے لگتے ہیں۔ عزیزان گرامی قدر، مگر آپ لوگوں کا عجیب انداز میں نے دیکھا، پھر عامر نور خان صاحب نے محفل میں ایک نئی جان ڈالی ہے۔ عزیزان گرامی قدر، تو رات کے 12:30 بجے ہیں اور یقینی طور پر یہ وقت نہ خطاب کرنے کا ہے نہ خطاب سننے کا ہے۔ اب مجھے بھی اللہ تعالیٰ نے، یہ اللہ تعالیٰ کا فضل ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ صلاحیت دی ہے کہ میں لوگوں کے چہرے پڑھ لیا کرتا ہوں۔ عزیزان آپ کے چہرے میرے سامنے ہیں، مائیں اور بہنیں بھی تشریف فرما ہیں، ان کی بھی ہمت کو میں سلام پیش کرتا ہوں۔ اور یہ کوئی شہر نہیں ہے، نہ یہ بنگلور ہے، نہ یہ حیدرآباد ہے، نہ یہ مدراس ہے، چھوٹا سا گاؤں گنگاوتی، اور 12:30 بجے تک لوگ جاگ رہے ہیں۔ یہ کسی کا کمال نہیں ہے، یہ کمال ہے تو حسین کی محبت کا کمال۔ عزیزان قدر، یہ واقعی بات یہی ہے کہ کسی کی خاطر انسان رات کے 12:30 بجے تک چھوٹے سے گاؤں میں بیٹھا نہیں کرتا۔ یہ بستی، یہ علاقے، یہ وادیاں ساری کی ساری ربیع کے گھرانے کی وفادار بستیاں ہیں۔ عزیزان گرامی قدر، یہاں مشائخین بھی بیٹھے ہیں، علماء کرام بھی بیٹھے ہیں، میں بہت لمبی تقریر نہیں کروں گا، آپ لوگوں کے چہروں کو میں دیکھ رہا ہوں، بہت چند باتیں آپ کی خدمت میں عرض کروں گا۔ جلسے والے پریشان نہ ہوں، جلسے والوں کا بھی میں خیال رکھوں گا، مگر جلسے والوں سے زیادہ امپورٹنٹ میرے لیے آپ ہیں۔ جب تک آپ سنیں گے، جب تک آپ کا ساتھ ہوگا، چند باتیں آپ کی خدمت میں عرض کروں گا، اس کے بعد میں اپنی بات سمیٹ لوں گا۔ عزیزان گرامی قدر، میں نے ایک آیت پڑھی ہے اور ایک حدیث پڑھی ہے۔ کیا کیا پڑھی ہے؟ ایک آیت مبارکہ میں نے پڑھی ہے اور ایک حدیث مبارک۔ آیت مبارکہ کی طرف تھوڑی سی توجہ آپ کی دلاؤں گا۔
हदीस मुबारक की तरफ थोड़ी सी तवज्जो दिलाने के बाद अपनी बात खत्म कर दूंगा। पहली जो आयत मुबारक मैंने पढ़ी है ये 25वें पारे की है। कौन से पारे की है? कौन से पारे की है? आप इतना स्लो बोलेंगे तो मैं 20 बार पूछूंगा, कौन से पारे की है? 25वें पारे की है, ताकि आप लोग याद रखें। अजीजाने ग्रामी कदर, जज्बात में आकर आप चले जाएं ये मैं नहीं चाहता। मैं चाहता हूँ कि ये बातें आपके ज़हन दिल में बैठें। ये ज़माना मुख्तलिफ किस्म के सवालात उठा रहा है, जिस पीरियड में हम और आप हैं अजीजाने ग्रामी कदर, ये अहले बैत की बगावत का पीरियड है। ये वो पीरियड है जिसमें आले नबी से इंसानों को तोड़ा जा रहा है, और ये समझते हैं कि हम कोशिशें करेंगे तो आले नबी से हमारा ताल्लुक टूट जाएगा। नादानों को पता नहीं है कि जब तक सूरज चांद बाकी रहेगा, मौला हुसैन का नाम भी बाकी रहेगा। हुसैन पाक के नाम को दुनिया की कोई ताकत मिटा नहीं सकती, मगर कोशिशें की जा रही हैं और अलग अलग किस्म के फितने इस उम्मत में बर्पा किए जा रहे हैं। सवाल ये पैदा होता है, बहुत से लोग ये सवाल पूछ भी लेते हैं कि सहाबा का जिक्र कुरान में है, والسابقون الاولون من المهاجرين والانصار والذين اتبعوهم باحسان, इसमें अल्लाह ताला ने मुहाजरीन का जिक्र फरमाया है, अंसार का जिक्र फरमाया है, उनकी पैरवी करने वाले सहाबा का जिक्र फरमाया है। कहीं अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है रदियल्लाहु अन्हुम व रदू अन, अल्लाह उनसे राजी हो गया वो अल्लाह से राजी हो गए। सहाबा का जिक्र करते हुए अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है मुहम्मदुर रसूलुल्लाह वल्लज़ीना मअहू अशिद्दाउ अलल कुफ्फार, अल्लाह के मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं और जो उनके साथ हैं वो कौन है? अल्लाह फरमाता है अशिद्दाउ अलल कुफ्फार, वो काफिरों पर बड़े सख्त हैं, रुहमाउ बैनहुम, वो आपस में बड़े रहम दिल हैं, तराहुम रुक्अन सुज्जदा, तुम उन्हें देखोगे तो रुकू करता हुआ देखोगे, सजदे करता हुआ देखोगे, यबतगून फज़लम मिनल्लाहि वरिदवाना, वो अल्लाह के फजल की और अल्लाह की रजा की तलाश में रहते हैं। ये आयतें पढ़ के इस जमाने में लोग कहते हैं सहाबा का तो जिक्र कुरान में है, रसूलुल्लाह के घराने का जिक्र कुरान में नहीं है। अजीजाने ग्रामी कदर, पूरी कुरान पढ़ने की कोई हाजत नहीं। अजीजाने ग्रामी कदर, जो आयत मुबारक मैंने पढ़ी है, बस इस एक आयत को आप समझ लीजिएगा, इस एक आयत को जहन में बिठा लीजिएगा, सारी बातें खत्म हो सकती हैं। अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है अजीजाने ग्रामी कदर, यह कलाम अल्लाह का है। किसका है? किसका है? किसका है? अल्लाह का कलाम है। अल्लाह ताला क्या इरशाद फरमाता है जरा सुनिए, मैं बिल्कुल आसानी से आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। अल्लाह फरमाता है कुल, ऐ हबीब मुकर्रम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालिहि वसल्लम, आप फरमाइए। सवाल ये पैदा होता है रसूलुल्लाह क्यों फरमाए, ऐ अल्लाह तू क्यों नहीं फरमाता? अल्लाह ताला खुद भी तो फरमा सकता है। अल्लाह ताला का उसलूब क्या है? बात अपनी है, बात खुदा को अपनी करनी है, मगर खुद नहीं करता, अपने हबीब से कहता है मेरे मुस्तफा आप कह दीजिए। ऐ रसूल, ऐ परवरदिगार, ये रसूलुल्लाह को बीच में रखा क्यों जा रहा है? अजीजाने ग्रामी कदर, यही तो नुक्ते मोहब्बत है, यही तो सूफिया इकराम का मनज है। वो कहते हैं खुदा को पाना है तो दरे मुस्तफा से पाना होगा। अल्लाह ताला फरमा रहा है कुल, ऐ हबीब आप कहिए। मतलब क्या? ऐ लोगो, मैं खुदा हूँ, पूरी कायनात का रब हूँ, मैं परवरदिगार हूँ, मुझे बात करने के लिए किसी की हाजत नहीं, मगर मैंने ये तरीका बनाया है कि मैं अपने बंदों से बात करता हूँ, डायरेक्ट बात नहीं किया करता, जब भी बात करता हूँ मुस्तफा को वसीला बना के बात किया करता हूँ। रसूल को हटा कर बात करना ये मुनाफिकीन का तरीका है, और रसूल पर हटकर बात करना ये मौला का तरीका है। अल्लाह फरमाता है आप कहिए, ए मुस्तफा आप फरमाइए। सूरह इखलास पूरे लोगों को याद है, इखलास बोलूंगा तो आप लोग नहीं पहचानेंगे। कौन सा सूरा? सूरह इखलास। अल्लाह अकबर, गंगावती के लोग बड़े पढ़े लिखे लोग मालूम होते हैं, नाम बोलो सूरत पढ़ देते हैं। अजीजाने ग्रामे कदर, कितनी प्यारी बात आप लोगों ने कही, कुल हुवल्लाहु अहद, कितनी प्यारी सूरत है, पूरों को याद है ना? क्यों कैसे याद नहीं होगी, हमारा गुजारा चलता है इन्ना आते ना कुल अल्लाह पर, सूरह फातिहा इन्ना आते ना कुल अल्लाह, इसी पर हमारी जिंदगी गुजरा करती है। अजीजाने ग्रामी कदर, इसी पर हमारी नमाजें भी चलती हैं। हम बड़े अल्लाह ताला के एहसान मंद भी हैं कि अल्लाह ताला ने ऐसी खूबसूरत सूरत अता फरमाई जो सारे मर्दों को याद, सारे बूढ़ों को याद, सारे बच्चों को याद, सारी औरतों को याद। कितनी प्यारी सूरत है। सिर्फ कुल का राज आपकी खिदमत में अर्ज करूं, अहले बैत का जिक्र करने चला हूं। अजीजाने ग्रामी कदर, कितनी प्यारी सूरत है। अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। अल्लाह ताला ने इसमें अपना इंट्रोडक्शन दिया। आप इंटरव्यू में जाएं, बहुत से लोग जाते हैं इंटरव्यू, आप जो ही इंटरव्यू में जाते हैं सबसे पहला जो क्वेश्चन आपसे होता है ना, आप कहीं भी जाएं, किसी भी कंपनी में जाएं और किसी भी इदारे में जाएं, किसी भी यूनिवर्सिटी में जाएं, पहला क्वेश्चन आपसे होता है इंट्रोड्यूस योर सेल्फ, अपने बारे में आप कुछ कहिए, वॉट डू यू से अबाउट योर सेल्फ, आप अपने बारे में क्या कहना चाहते हैं, वॉट डू यू वॉन्ट टू से।
आप क्या फरमाना चाहते हैं अपनी शख्सियत के बारे में, अपने आप के बारे में, ये पहला क्वेश्चन होता है। अल्लाह ताला भी अपना इंट्रोडक्शन देता है, क्या फरमाता है अज़ीज़ाने ग्रामी क़द्र, अल्लाह फरमाता है हुवल्लाहु अहद, वो अल्लाह एक है, अल्लाहु समद, वो अल्लाह बेनियाज है, अल्लाह दो नहीं है, तीन नहीं है, चार नहीं है, सौ नहीं है, हजार नहीं है, वो अल्लाह एक है। उसके बाद अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है अल्लाहु समद, वो अल्लाह बेनियाज है। बेनियाज का मतलब क्या, उसको किसी की जरूरत नहीं, उसको हवा की जरूरत नहीं, उसको जिन्नात की जरूरत नहीं, उसको पानी की जरूरत नहीं, उसको गिजा की जरूरत नहीं, उसको फरिश्तों की जरूरत नहीं, उसको बागों की जरूरत नहीं, उसको खेतों की जरूरत नहीं, उसको समंदरों की जरूरत नहीं, उसको जन्नतों की जरूरत नहीं, उसको दोजख की जरूरत नहीं। अज़ीज़ान-ए-गिरामी-क़द्र, वो किसी चीज का मोहताज नहीं। अल्लाहु समद, अल्लाह वो है जो बेनियाज है। अल्लाह ताला अपना इंट्रोडक्शन दे रहा है, लम यलिद, ना उसने किसी को पैदा किया बेटा बनाकर, वलम यूलत, ना वो किसी बाप से पैदा किया गया, वलम यकुल लहू कुफुवन अहद, उसके मर्तबे का कोई नहीं। अल्लाह ताला अपना इंट्रोडक्शन देता है, कितना खूबसूरत अल्लाह ने तारुफ दिया, चार तारीफें अल्लाह ने इसमें अपनी की, मगर इब्तदा की हुवल्लाहु अहद से इब्तदा की। अज़ीज़ान-ए-गिरामी-क़द्र, हुवल्लाहु अहद से अल्लाह ने इब्तदा नहीं की, कुल हुवल्लाहु अहद से अल्लाह ने इब्तदा की। इरशाद फरमाया मैं एक हूँ, मैं बेनियाज हूँ, मैं किसी का बेटा नहीं, मैं किसी का बाप नहीं, मैं किसी के बराबर नहीं, यह हकीकत है कि मैं ऐसा ही हूं। मगर इरशाद फरमाया लोगों पूरी कायनात मिलकर बोले तो मुझे मजा नहीं आता, ये सारी बातें मुस्तफा की जबान से सुनता हूं तो अच्छा नजर आता है। इरशाद फरमाया कुल, ऐ हबीब मुकर्रम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, आप फरमाइए, ऐ मेरे महबूब, ये अनदेखे लोगों का कहना क्या, इन लोगों ने देखा थोड़ी है, ऐ अल्लाह मैं गवाही देता हूँ तू एक है। अल्लाह फरमाता खामोश बैठ, तूने देखा ही नहीं तो गवाही किस बात की दे रहा है। अल्लाह तू बेनियाज, अरे नादान तू कुछ मत बोल, तू नहीं जानता कि मैं कैसा हूँ, ऐ अल्लाह फिर हम क्या करें। अल्लाह फरमाता है कुल, तुम न बोलो, उस मुस्तफा से कहलवाओ जिसने सर की आंखों से अल्लाह के जलवे देखे हैं। अल-क़र्ज, कुल हुवल्लाहु अहद, ये समझा रहा हूँ कुल क्या है, तेजी से आपको अहले बैत का जिक्र सुनाता हूँ। कुल, ऐ हबीब मुकर्रम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालिहि वसल्लम, आप कहिए, क्या कहिए। इरशाद फरमाया ला अस्अलुकुम अलैहि अजरा, अल्लाह पाक इरशाद फरमाता है जो कहते हैं अहले बैत का जिक्र कुरान में नहीं, क्या वो कुरान पढ़ते नहीं, या कुरान समझते नहीं, या दिल में आले बैत नबी का बोझ रखकर कुरान पढ़ते हैं। गौर कीजिए अल्लाह क्या इरशाद फरमाता है, ला अस्अलुकुम अलैहि अजरा, अल्लाह पाक इरशाद फरमाता है लोगो मुझ पर पत्थर बरसाए गए। अल्लाह ताला ने अपने हबीब से कहा, मेरे हबीब आप कहिए, गंगावती के मेरे भाइयों जरा आप गौर करें, अल्लाह के हबीब से अल्लाह फरमाता है आप कहिए, ला अस्अलुकुम अलैहि अजरा, ऐ लोगो जो मुझे सताया गया, मारा गया, पीटा गया, खून बहाया गया, राह में कांटे बिछाए गए, मुझे मुख्तलिफ ईजाएं दी गई, मेरे दांतों को शहीद किया गया, मेरी आंखों के सामने मेरे चचा को तड़पाया गया, मेरी गर्दन पर ऊंट का बोझ लाकर मेरी गर्दन पर डाल दिया गया, मेरा खून बहाया गया, पत्थर बरसाए गए, मुझे सताया गया, शहर से निकलवाया गया, इतना सब कुछ मेरे साथ हुआ, उसके बदले में ऐ गंगावती के मुसलमानों मैं तुमसे कुछ नहीं मांगता। क्यों मांगेंगे रसूल, रसूल मांगने के लिए नहीं आते, रसूल तो देने के लिए आते हैं। रसूल पूरी कायनात में किसी रसूल ने किसी से कुछ मांगा नहीं, मांगता वो है जिसके पास किसी चीज की कमी हो, हुजूर के खजानों में किसी चीज की कमी नहीं है, वो तो झोलियां भर दिया करते हैं। अज़ीज़ान-ए-गिरामी-क़द्र, वो झोलियां भरने वाले दाता, वो किस किस को देते हैं, हर एक के दामन में उसकी भीख है, हसीनों को हुस्न मिलता है उसी पाकीज़ा दर से मिलता है, आलिमों को इल्म मिलता है उसी पाकीज़ा दर से मिलता है, कमाल वालों को कमाल मिलता है उसी पाकीज़ा दर से मिलता है, रिस वालों को रिस मिलता है उसी पाकीज़ा दर से मिलता है। अज़ीज़ान-ए-गिरामी-क़द्र, कायनात की कोई दौलत नहीं जो उस पाकमाल हस्ती से नहीं मिला करती। वो रसूल नवाजने के लिए आए हैं, कैसे नवाजते हैं एक मिसाल दूंगा, सुनेंगे ना आप, अज़ीज़ान-ए-गिरामी-क़द्र मेरे साथ रहेंगे ना, कौन कौन भागने वाले जरा हाथ उठाइए, भागने वाले हैं आप अजीज़ा, अच्छा कौन कौन सोने वाले हैं वो तो हाथ उठा दीजिए, लेफ्ट साइड के लोग प्लान तो नहीं कर रहे हैं, आप ये तो नहीं बोल रहे हैं पौने एक बजे आप हमसे कह रहे हैं ना सोएं, आप सोएंगे नहीं, अगर आप सोएंगे रेड सिग्नल है, रेड सिग्नल पड़ने के बाद गंगावती में गाड़ी भगाई जाती है या रुक दी जाती है, क्या होता है, गंगावती का उसूल क्या है, आप बोलेंगे हमारे पास सिग्नल है ही नहीं, ऐसा तो नहीं बोलेंगे। अज़ीज़ान-ए-गिरामी-क़द्र, सिग्नल हो तो रेड सिग्नल का मतलब ये कि गाड़ी रोक दो, अगर आपका चेहरा भी ढलक जाए मैं समझ लूंगा कि तकरीर रोक दो। अज़ीज़ान-ए-गिरामी-क़द्र, हुज़ूर अता फरमाते हैं, कैसे अता फरमाते हैं, अब जरा देखिए, मैं अहले बैत का जिक्र करूंगा,
आप परेशान ना हो, आपके दिल का चैन है इमाम हुसैन। मैं जानता हूं कि आप बहुत प्यार करते हैं, मगर नवासे को समझना है तो नाना को समझना होगा। अजीजान इकराम कदर, नवासे की सारी अजमतें उस प्यारे रसूल से हैं। अजीज दोस्तों, रसूलुल्लाह की अताएं कैसी है जरा देखिए। मदीने की गलियों से रसूलुल्लाह गुजर रहे हैं, ईद की सुबह है। कौन सी सुबह है? कौन सी सुबह है? और गंगावती में पुराने कपड़े पहनकर लोग निकलते हैं ना ईद के दिन, हाँ कैसे नवे कपड़े, पूरी दुनिया ईद के दिन नए कपड़े पहनती है। हुजूर जा रहे हैं ईदगाह की जानिब, सारे बच्चे मदीने के बहुत खुश हैं, माँ बाप ने उन्हें नए नए कपड़े सिलाए हैं, और बच्चों की अजीब खुशियां होती हैं। मेरे दोस्तों, ईद तो बच्चों के लिए आती है, बड़ों के लिए भी आती है, आती है चली जाती है, मगर बच्चों के लिए ईद बहुत बड़ी नेमत बनकर आती है। वो एक जोड़ा सिलता है 10 मरतबा वो देखता है, खुद भी देखता है, अगर हो सके तो दोस्तों को बुलाकर दिखा भी देता है। मेरे चचा ने ये लाया है, मेरी दादी ने ये लाया है। चप्पलें खरीदता है तो 50 मरतबा डब्बा खोल खोल कर देखता है। चप्पल तो कीमती चीज, बनियन, बनियन को बच्चा 20 मरतबा देख लेता है, कल मुझे ईद में पहनना है। ईद बच्चों के लिए आती है। हुजूर मदीने की गलियों से गुजर रहे हैं। अजीजाने गिरामी कद्र, वो मांगने के लिए नहीं आए, वो देने के लिए आए, ये बात मैं आपको समझा रहा हूं। और देते हैं तो कैसा देते हैं अजीज दोस्तों, ऐसा पूरी कायनात में कोई नहीं देता। गुजर रहे हैं मदीने की गलियों से, छोटे छोटे बच्चे खेल रहे हैं, और सरकार का तरीका क्या है अजीज दोस्तों, सरकार बड़ों को भी सलाम किया करते थे, सरकार छोटों को भी सलाम किया करते थे, बच्चों को रसूलुल्लाह सलाम किया करते, बड़ों को रसूलुल्लाह सलाम किया करते, दोस्तों को रसूलुल्लाह सलाम किया करते, दुश्मनों को रसूलुल्लाह सलाम किया करते। वो रसूल बड़े दिल वाले रसूल, और सहाबा कहते हैं हमारी पूरी जिंदगी गुजर गई, हम सोचते रहे कि हम हुजूर को सलाम करें, हम चाहते थे कि हुजूर को सलाम करें, मगर जैसे ही आई कॉन्टैक्ट होता, हम सलाम करने का इरादा करते, मुस्तफा का सलाम आ जाया करता था। वो इतने बाखलाक आका, अजीजान इकराम कदर, झगड़े हो रहे हैं, उसने मुझे सलाम नहीं किया, मैंने उसे सलाम नहीं किया। एक तो शादी थी, मेरे दोस्तों ये वाकया मैं जिंदगी में नहीं भूल सकता। निकाह पढ़ाने के लिए नौशा ने मुझसे कहा, साहब आप मेरी शादी का निकाह खुतबे निकाह आप देंगे? मैंने कहा बिल्कुल देंगे। पहुंच गया खुतबे निकाह में, अब निकाह होने वाला है, दूल्हे का दादा बड़ा बेचैन है, उससे कह रहा है 5 मिनट 2 मिनट 5 मिनट 10 मिनट गुजर गए। मैंने कहा भाई हैदराबाद है, 2-2 3-3 शादियां होती हैं, इतना दूर दूर का फासला, खुतबे निकाह करा दीजिए ना। नहीं हजरत, खुतबा नहीं हो सकता। मैंने कहा क्यों नहीं हो सकता? उन्होंने कहा इस वास्ते कि मेरे भाई, मेरे छोटे भाई, दादा के भाई, दूल्हे के दादा के भाई, वो स्टेज पर नहीं आ रहे हैं। मैंने कहा क्या प्रॉब्लम है? नहीं, वो नहीं आने वाले हैं। पूछो तो सही, बात क्या है, मालूम तो करो। तो दादा के पास लोग गए, हजरत ऊपर, मैं नहीं आता। कहीं को नहीं आते हजरत? वो बच्चा मेरे को सलाम नहीं करता, दूल्हा सलाम नहीं करता। कहते बोला मियाँ, दूल्हे दूल्हे नौशा, सलाम तुम क्यों नहीं करते? सलाम कर देना चाहिए ना, सलाम करने में क्या खराबी? दादा के भाई है, कितने बड़े आदमी है। कहने लगे हजरत एक मरतबा सलाम कर रहा था, बुड्ढा अनजान मारा। मैंने कहा भाई बुड्ढा नहीं बोलना, वो तुम्हारे दादा के भाई है, एक बार उन्होंने अनजान मारे तो 100 मरतबा सलाम करो। अजीजान इकराम कदर, झगड़े कहाँ पैदे होते हैं? पोतरे को अपना गुस्सा है, दादा को अपना गुस्सा है, मगर हकीकत क्या है? ना पोतरा बड़ा है, ना दादा बड़ा है। अजीजान इकराम कदर, इस कायनात में सबसे बड़ी जात है तो रसूलुल्लाह की जात पाक है, उनसे बड़ा तो कोई नहीं। वो सलाम करते हैं मदीने के बच्चों को, बहुत से बच्चों को रसूलुल्लाह सलाम करते। ये अलग मौजू है, एक बच्चा है, सारे बच्चे नए नए कपड़े पहने, बालों में तेल लगाए, आंखों में सुरमा लगाए, कपड़ों पर इतर लगाए, मदीने की गलियों में खुश खुश फिर रहे हैं। ईदगाह के जाने का मौका है, रसूलुल्लाह मदीने की गलियों से गुजर रहे हैं। एक छोटा सा बच्चा नजर आया, अजीजाने गिरामी कद्र, सूफिया इकराम ने अपनी किताबों में इस वाकये को लिखा। एक छोटा सा बच्चा नजर आया, उसका आलम क्या था? उसके कपड़े फटे पुराने थे, उसने गुस्ल तक नहीं किया था, उसके चेहरे पर धूल उड़ रही थी, वो बड़ा परेशान से मालूम हो रहा था। रसूल पाक, सारे बच्चों को रसूलुल्लाह ने लपटा लिया। उस बच्चे पर जो ही हुजूर की निगाह पड़ी, अजीज दोस्तों देते इस कायनात में बहुत हैं, मगर मुस्तफा जैसा कोई नहीं अता फरमाता। अजीजाने गिरामी कद्र, उनकी अताएं देखिए, उनके अता फरमाने का अंदाज देखिए। रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने उस बच्चे को देखा, देखते ही रुक गए, रुक कर इरशाद फरमाया, ऐ बच्चे तुम ईदगाह नहीं आ रहे? उसने कहा सरकार नहीं आ रहा हूँ। क्यों नहीं आ रहे? अर्ज किया या रसूल अल्लाह, मेरे पास नए कपड़े नहीं है, नए कपड़े अगर हों तो दोस्त इज्जत की निगाह से देखेंगे, सरकार अगर कपड़े फटे पुराने हों तो दोस्त मजाक उड़ाएंगे। सरकार ने फरमाया तुमने नए कपड़े क्यों नहीं बनाए? उसने अर्ज किया मेरी अम्मी ने मुझसे वादा किया था, बाबा का इंतकाल हो गया है, मैं यतीम बच्चा हूँ, अम्मी बर्तन धोती हैं, मांजती हैं, जैसे तैसे पैसे जमा करती हैं, वादा किया था कि नए कपड़े बनाएंगे, मगर उनके पास पैसे इकट्ठे नहीं हुए, वो कपड़े नहीं बना सकी। रसूल पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया तो फिर तुम ईदगाह नहीं आओगे? उसकी आंखों में आंसू आ गए।
कहने लगे सरकार मैं तो ईदगाह नहीं आऊंगा। हुजूर ने इरशाद फरमाया अगर तुम नहीं जाओगे तो मैं भी ईदगाह नहीं जाऊंगा। हुजूर पाक अली सलातुस्सलाम ने जब ये कहा सहाबा बेचैन हो गए। अर्ज किया या रसूल अल्लाह हजारों लोग मस्जिद नबवी के से बाहर निकल के ईदगाह में पहुंचे आपका इंतजार कर रहे हैं, सरकार आप चलिए। रसूलुल्लाह ने फरमाया जब तक वो तैयार नहीं होगा मैं ईदगाह जाने वाला नहीं हूँ। हुजूर ने उसका हाथ थामा, उसने कहा हुजूर मुझे आप कहाँ ले जा रहे हैं? इरशाद फरमाया वहां ले जा रहा हूँ जिस घर को दुनिया का सबसे अच्छा घर कहा जाता है। अब सवाल न करो मेरे साथ चलो। हुजूर ने उसका हाथ थामा, उसको लेकर चल पड़े। अजीज दोस्तों और गंगावती के मेरे भाइयों जरा गौर करें, अता किसको कहते हैं, सखा किसको कहते हैं, जूद किसको कहते हैं, करम किसको कहते हैं, खैरात देना किसको कहते हैं। हुजूर ने उसका हाथ थामा, पूछा फरमाया तूने क्या कहा था? उसने कहा मेरे बापा कोई नहीं। पूछा तेरा खानदान क्या है? उसने कहा मेरी बहन कोई नहीं, मेरे भाई कोई नहीं, मेरा अपना कोई नहीं। हुजूर ने फरमाया अब तक तूने ये कहा है चल, अब मैं तुझे ले चलता हूँ। हुजूर सीधे घर पहुंचे, सय्यदा फातिमतुज़ ज़हरा से इरशाद फरमाया ऐ सय्यदा कायनात इस बच्चे को अपने हाथों से सजाओ और इसको गुस्ल दो और इसको हसनैन के कपड़े पहनाओ, इसको खूब तैयार करो। हजरत सय्यदा कायनात ने उसको खूब तैयार किया। जब वो बच्चा आया था तो उसकी सूरत पर धूल उठ रही थी। जब वो लौट रहा था ईदगाह की जानिब, आलम क्या था, सारे मदीने के बच्चे हसरत की निगाह से उसको देख रहे थे और वो सारे बच्चों को देख देख कर कह रहा था तुम्हें नाज है कि तुम्हारे पास बापा है, मुझे नाज है कि मेरे पास मुस्तफा है। नस्बतों पर नाज करो, तुम्हें नाज है कि तुम्हारे पास बहन है। हुजूर ने फरमाया कि फातिमतुज़्ज़हरा मेरी वालिया हैं, हसनैन करीमैन मेरे भाई हैं। रसूलुल्लाह की अताओं का आलम यह है। अज़ीज़ाने गिरामी क़द्र जब वो चला तो इस शान से चला कि सारों ने कहा अता करने वाले तो हमने देखे, मुस्तफा जैसा अता करने वाला हमने नहीं देखा। अज़ीज़ाने गिरामी क़द्र मेरे भाइयों इन बातों पर गौर कीजिए, हुजूर बहुत अता फरमाते हैं। इसीलिए अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया मेरे हबीब कहिए ला असअलुकुम अलैहि अजरा, लोगों में तुमसे कुछ नहीं मांगता इल्लल मवद्दत फिल कुर्बा, मगर इरशाद फरमाया ऐ लोगों एक चीज मैं तुमसे मांगता हूँ। कितनी चीजें? कितनी चीजें? कितनी चीजें? एक चीज, बस इस एक चीज को अपने ज़हन और दिल में बिठा लो। सहाबा ने इसी एक चीज से बेपनाह प्यार किया है, वो चीज क्या है? अल मवद्दत फिल कुर्बा। अल्लाह ताला फरमाते मेरे हबीब आप अपने उम्मतियों से कहिए, क़यामत तक के मुसलमानों से कहिए, जो जो दुनिया में आएगा उनसे कहिए, क्या कहकर? ऐ लोगों मुझे कुछ ना दो, अगर कुछ देना चाहते हो तो मेरे रिश्तेदारों की मोहब्बत दे दो। रिश्तेदार कौन? अली के मुर्तजा रसूलुल्लाह के रिश्तेदार, सय्यदा फातिमा रसूलुल्लाह के दिल का चैन, इमाम हसन हुजूर पाक अली सलातु सलाम की आंखों की ठंडक, इमाम हुसैन रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वालिहि वसल्लम के दिल का करार। अजीज आले ग्रामी कदर हुजूर ने अपनी पूरी जिंदगी में कितनी चीजें मांगी? कितनी चीजें? कितनी चीजें? क्या हम वो एक चीज नहीं दे सकते? दे सकते हैं, ये पॉसिबल है कि हम दें, मगर दुनिया हमें देने नहीं देती। दुनिया हमें तोड़ती है मौला हुसैन के दर से, दुनिया हमें तोड़ती है अली शेर खुदा के घर से, दुनिया हमें बागी बनाना चाहती है इमाम हसन का, दुनिया हमें दूर कर देना चाहती है इमाम हुसैन से। मेरे दोस्तों और अजीजों रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वालिहि वसल्लम का घराना मौला अली बीबी फातिमा इमाम हसन इमाम हुसैन कितना चाहते हैं रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वालिहि वसल्लम और हुजूर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वालिहि वसल्लम के असहाब, आप न जानते हैं न समझ सकते हैं। मेरे दोस्तों सारे सहाबा ने इनको बहुत चाहा, किनको? रसूलुल्लाह के इस घराने को। सबसे पहले मौला अली कितना चाहा, रसूलुल्लाह ने कितना चाहा, पहले वो आप समझे, समझेंगे ना? हुजूर ने रसूलुल्लाह ने कितना चाहा मौला अली को, जरा समझना चाहते हैं। मैं आपकी खिदमत में हदीस मुबारक के कलिमात अर्ज कर रहा हूँ, हदीस है, इसको तवज्जो से सुने, अंदाजा लगाए कि सरकार कितना चाहते हैं मौला अली को। हुजूर के कलिमात क्या है? मेरे दोस्तों में बेकार बातें इधर उधर की नहीं कर रहा, मैं आपको हुजूर की हदीस सुनाता हूँ। हुजूर के हाथ उठे हैं, बीबी आयशा सिद्दीका फरमाती हैं रसूलुल्लाह के हाथ उठे हैं, रसूलुल्लाह विसाल फरमाने वाले हैं, दुनिया से जाने वाले हैं रसूल, और हुजूर की नजरें दरवाजे पर जमी हैं, हाथ उठे हुए हैं, लबहाए मुबारक खिल रहे हैं। बीबी आयशा सिद्दीका फरमाती हैं मैं हुजूर के कदमों में पहुंची ये जानने के लिए आखिर आका क्या इरशाद फरमा रहे हैं। आखिरी लम्हात है रसूलुल्लाह के, आखिरी दिन है जाहिरी तौर पर दुनिया के, रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वालिहि वसल्लम के लबहाए मुबारक खिल रहे हैं, हुजूर दुआ मांग रहे हैं। कलिमात क्या है? बीबी आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा उम्मुल मुमिनीन इरशाद फरमाती हैं रसूलुल्लाह ने इरशाद फरमाया अल्लाहुम्मा ला तुमितनी हत्ता तुरियनी अलिया। अजीज दोस्तों इसका मतलब क्या? पूरी कायनात कहती है
जितने यहाँ बैठे हैं ना, सबकी तमन्ना होगी कि मरने से पहले सरकार का जलवा दिख जाए। अजीज आने ग्रामे कदर, जितने यहाँ बैठे हैं हर मुसलमान की तमन्ना है कि हुजूर दिख जाए, हुजूर का जलवा मिले, हुजूर के जियारत के साथ में मौत आए। इसीलिए मेरे दोस्तों, जो आशिक होता है उसका चेहरा देखे, जो बागी होता है उसका चेहरा देखे। एक आशिक मरता है तो ऐसा महसूस होता है कि वो मरा नहीं है, लेटकर मुस्कुरा रहा है। अजीज आने ग्रामे कदर, गंगावती के मेरे भाइयों, कितने चेहरे आप लोगों ने देखे होंगे, उनके चेहरे पर लाइट स्माइल होती है, उनके चेहरे पर एक मुस्कुराहट होती है। वो किसको देखकर मुस्कुराते हैं? फरिश्तों को देखकर मुस्कुराना या नहीं करते, मदीने के ताजदार को देखकर मुस्कुराया करते हैं, आमिना के लाल को। पूरी दुनिया कहती है मैं हुजूर दिखे, हुजूर क्या कहते हैं? हुजूर पाक ने क्या इरशाद फरमाया? मेरे दोस्तों, ये अहले बैत हैं, ये रसूलुल्लाह के घर वाले हैं, इनको चाहना दुनिया कहती है गंगावती के खानकाह के लोगों ने शुरू किया। बाद लोग कहते हैं सिरगुप्पा की खानकाहों ने शुरू किया। बाद लोगों का कहना यह है शाह अब्दुल लतीफ लाहौबादी के खानदान के लोगों ने कहा अहले बैत को चाहो। बाद लोग कहते हैं ये बंदा नवाज की खानकाह से दावत मिलती है, अहले बैत को चाहो। कुछ लोगों का मानना है ये गरीब नवाज के दर के लोग कहते हैं, सादात किराम कहते हैं, मशायखीन कहते हैं। मेरे दोस्तों, अहले बैत को चाहने की दावत उलमा ने नहीं दी, मशायख ने नहीं दी, अहले बैत को चाहने की दावत खुद मुस्तफा ने दी है। अजीज दोस्तों, पूरी कायनात है हुजूर के पास, लाखों गुलाम है हुजूर के। हुजूर ने किसी और को देखने की तमन्ना नहीं की, आखिरी वक्त में तमन्ना की तो किसको देखने की? की किसी और को देखने की नहीं की, अली के मुर्तजा को देखने की तमन्ना की, शेरे खुदा को देखने की। क्या इरशाद फरमाया? अल्लाहुम्मा ए अल्लाह, ला तुमितनी, मुझे उस वक्त तक जाहिरी मौत अता न फरमाना, हत्ता तुरियनी अलिया, जब तक मैं अपने अली को न देख लूं। सरकार मौला अली को क्यों देखना चाहते हैं? उसके पीछे भी राज है। गंगावती के लोग बड़े अक्लमंद हैं। राज क्या है? मौला अली पैदा हुए थे। कौन पैदा हुए थे? कहां पैदा हुए थे? क्या बात है भाई, सुभान अल्लाह, तकरीर की तो कोई जरूरत ही नहीं है, जबरदस्ती के जलसा रखा गया है। अजीज आने ग्राम, कोई जरूरत ही नहीं है, सारे सवाल जवाब आप ही लोग कर रहे हैं। अजीज आने ग्राम कदर, काबे के अंदर पैदा हुए हैं मौला अली। शेर खुदा, तीन दिन गुजर गए हैं, अली शेर खुदा को देखने के लिए पूरा खानदान आया और हर एक ने देखा तो अफसोस किया कि ये बच्चा है, सब कुछ बहुत अच्छा है, आंखें इसकी काम नहीं कर रही, देख नहीं सकता किसी को, आंखें बंद है, लोग खोलने की कोशिश करते हैं। मौला अली ने भी कहा, नादानो, ये किसी आम बच्चे की आंखें नहीं है, ये मौला अली शेर खुदा की आंखें हैं, पूरी कायनात मिलकर भी इसको खोल नहीं सकती। तीन दिन गुजर गए हैं, पूरे मक्के में यह धूम मच गई कि अबू तालिब के घर एक बेटा हुआ है, बहुत खूबसूरत, बड़े मजबूत उसके बाजू, बहुत खूबसूरत उसका चेहरा, और ऐसा के देखते रह जाओ, मगर प्रॉब्लम यह है कि वो अंधा है। हुजूर के कानों में बात गई, चाचा अबू तालिब के घर एक छोटा सा बेटा तशरीफ लाया है। हुजूर ने कहा चलो देखते हैं। सरकार तशरीफ लाए, हजरत फातिमा बिनते असद ने, हजरत मौला अली की अम्मी जान ने, जो ही रसूलुल्लाह को देखा, लेकर हुजूर की खिदमत में मौला अली को ले आई, लाकर हुजूर की गोद में शहजादे को दिया। देखकर अर्ज किया, या रसूलुल्लाह, ये मेरा बेटा है, इसका नाम हमने हैदर रखा है, इसका नाम हमने कर्रार रखा है, पलट पलट कर हमला करने वाला शेर हमने इसका नाम रखा है। हुजूर ने फरमाया इनकी खसूसियत क्या है? कहने लगे सरकार बहुत खूबसूरत है, देखता नहीं। हुजूर ने इरशाद फरमाया अब तक नहीं देख रहा था, अब देखेगा। दो तो सही, मेरी गोद में रसूलुल्लाह की गोद में मौला अली शेर खुदा को दिया गया। रसूलुल्लाह ने जो ही अपनी गोद में लिया, मौला अली ने आंखें खोली और खोल कर ऐलान किया, मुस्तफा मैं काबे में पैदा हुआ था, मैंने काबे को नहीं देखा, मैंने मन्नत कर ली थी कि पैदा होने के बाद मैं काबे को नहीं देखूंगा, काबे के काबे को देख लूंगा। नारे तकबीर, नारे रिसालत। अजीज आने ग्रामी कद्र, अली है, इसीलिए रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया अली पैदा होने के बाद सबसे पहले तुमने मेरा चेहरा देखा है, तो मैं दुनिया से जाने से कबल मैं चाहता हूं कि मैं तुम्हारा चेहरा देख लूं। मैं कभी किसी का एहसान नहीं रखता, और यहां तक नहीं कहा, यह भी कह दिया अन नज़रु इला वजही अली जिन इबादा। इरशाद फरमाया लोगों, मेरे अली के चेहरे को देखना भी इबादत है। अजीज आने ग्रामी कदर, आप किसी के भी चेहरे को देखे इबादत नहीं, अली के चेहरे को देखो तो इबादत। आजकल अजीब अजीब किस्म के लोग निकले हैं, एक टेढ़ा मुझे भी मिल गया था, टेढ़े लोग है ना। जुम्मे में मेरा खिताब हुआ अन नज़रु इला वजही अली जिन इबादा, अली को देखना इबादत है, पकड़ लिया मुझे। पकड़ते हैं ये लोग आसानी के साथ, और घेरने का इनका अजीब अंदाज होता है, बड़े सलीके से आते हैं। अगर उन्होंने कहा आपने एक रिवायत बयान की है, वो रिवायत ज़ईफ है, इनका प्रॉब्लम क्या है? अली के किसी इंसान के चेहरे को देखना भी इबादत हो सकता है, काबे को देखना इबादत है,
قرآن کو دیکھنا عبادت ہے, اللہ کے کلام کو دیکھنا عبادت ہے. علی تو انسان ہے, انسان کے چہرے کو دیکھنا کیسے عبادت ہو سکتا ہے؟ میں نے کہا آپ اپنی بات پر قائم رہیے, میں پیچھے ہٹنے والا نہیں ہوں, میں اپنی بات پر قائم ہوں. میرا سوچ سمجھ کر بولو. بالکل میں سوچ سمجھ کر بول رہا ہوں. میں نے کہا ترمذی شریف کی اس حدیث کا کیا کرو گے؟ اس نے کہا کون سی حدیث؟ میں نے کہا رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اپنی ماں کو اور اپنے باپ کے چہرے کو محبت سے دیکھ لینا صرف عبادت نہیں ہے. حضور نے فرمایا جو ایک مرتبہ محبت سے دیکھ لیتا ہے اللہ اس کو ایک مقبول حج کا ثواب عطا فرما دیتا ہے. سبحان اللہ. میں نے کہا تیری ماں کو تو دیکھے تو ایک مقبول حج کا ثواب مل سکتا ہے, تیرے باپ کو تو دیکھے, نہ وہ متقی, نہ وہ نیک, نہ وہ پارسا, نہ وہ زاہد, نہ وہ شیر خدا, وہ ایک عام سا بندہ, گناہگار سا بندہ. ارے جب گناہگار کے چہرے کو دیکھو تو عبادت کا ثواب مل سکتا ہے, تو علی کے چہرے کو دیکھو تو عبادت کا ثواب کیوں نہیں مل سکتا؟ عزیزان گرامی قدر الغرض, یہ مولا علی ہے. میں زیادہ نہیں, بس آپ کی خدمت میں عرض کروں گا, میرے دوستو ان کو چاہو. کیوں چاہو؟ اس واسطے کہ ان کو سرکار نے چاہا ہے. کس نے چاہا ہے؟ سرکار نے چاہا ہے. سرکار نے آپ سے ایک چیز مانگی ہے. مولا علی کو رسول اللہ نے کتنا چاہا, ایک بات میں نے آپ کی خدمت میں عرض کی, آپ لوگوں کو پسند آئی نا؟ جن کو نیند آ رہی ان کو, ایک چہرہ ہے جو سونے کی پلاننگ کر رہا ہے, میں سونے نہیں دوں گا آپ کو. ایسا نہیں ہو سکتا کہ میں بیٹھا رہا ہوں آپ سوتے رہیں, بلایا کیوں اگر سونا ہو تو؟ عزیزان گرامی قدر سونا تو ہے ہی نہیں, آپ کو جاگنا ہے اور جاگ کر سننا ہے اور سمجھ کر جانا ہے کہ اہل بیت کون ہیں, ان سے پیار کون کون کرتا ہے. علی شیر خدا کتنا پیار کرتے ہیں رسول اللہ, میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا. ابو بکر صدیق کتنا چاہتے ہیں, عمر فاروق کتنا چاہتے ہیں, ذرا ان کو بھی دیکھیں. یہ رسول اللہ کے یار ہیں, دیکھیں گے نا, سنیں گے نا انشاءاللہ. کتنا چاہتے ہیں ابو بکر صدیق, عمر فاروق, آپ ذرا دیکھیں. آج کل لوگ لڑانے کی باتیں کرتے ہیں, آج کل شرارتیں کی جاتی. علی کی ابو بکر صدیق سے نہیں جمتی تھی, نعوذ باللہ. عمر فاروق سے رسول اللہ کا دوستانہ نہیں تھا, حضرت علی کا دوستانہ نہیں تھا. جھوٹ, دنیا کا سب سے بڑا جھوٹ. میرے دوستو سیدھی سیدھی بات میں کرتا ہوں, کسی کے سر پر صحرا سجتے ہوئے دوست دیکھنا چاہتا ہے یا دشمن؟ صحرا سجتے ہوئے بڈھا دادا بولتا ہے میرے دل کی تمنا ہے کچھ نہیں دیکھوں تو نہیں دیکھوں پوترے کی شادی دیکھ لوں, بولتا ہے کہ نہیں بولتا؟ عزیزان گرامی قدر جوان جب وہ تھا تو بولتا تھا میں کچھ نہیں کرنا چاہتا, بیٹے کی شادی ہو گئی تو بس اتنا بولتا تھا. بیٹے کی جو ہی شادی ہوئی کیا بولا معلوم؟ میں کچھ نہیں چاہتا, ایک پوترا دیکھ لینا چاہتا ہوں, ایک پوترا مل گیا تو بس. پوترا پیدا ہو گیا, پیدا ہوتے ہی بولا اب نہیں مر, اب پوچھا لوگوں نے آپ مرنا چاہیں گے؟ نہیں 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 ابھی نہیں, پوترے کی بسم اللہ دیکھ لینا بس. تو اس کے بعد عزیزان گرامی قدر پوترا بڑا بھی ہو گیا, اسکول بھی جانے لگے, اب پوچھیے حضرت جانا چاہیں گے؟ نہیں نہیں نہیں, پوترے کی شادی دیکھ لیا تو بس. عزیزان گرامی قدر آپ سمجھتے ہیں واقعی بس ہو جائے گا؟ جب بھی بس نہیں ہوتا, پوترے کے بعد بولتا ہے پڑ پوترا دیکھ لیا تو بس. اللہ بولتا ہے اب تو دیکھنے والا نہیں, آجا پلٹ کر, دیکھو اگر تجھے چھوڑ دینا قیامت تک کی نسلیں تو دیکھے گا, تجھے چھوڑا نہیں جائے گا. عزیزان گرامی قدر تو بات کہاں سے چلی, انسان کس کے سر پر چہرہ دیکھنا چاہتا ہے جس سے پیار ہو, جس سے محبت ہو, یہی ہے نا. میں آپ کی خدمت پیش کروں, کتنا چاہتے ہیں مولا علی شیر خدا کو, ابو بکر صدیق, عمر فاروق. میرے دوستو مولا علی کو چاہنا شیعیت نہیں ہے, مولا علی کو چاہنا رافضیت نہیں ہے, مولا علی کو چاہنا شیعوں کی پہچان نہیں ہے. علی کو چاہنا تو مصطفیٰ کی سنت ہے, علی کو چاہنا تو ابو بکر صدیق کا طریقہ ہے, عمر فاروق کا طریقہ ہے, عثمان غنی کا طریقہ ہے, بلال حبشی کا طریقہ ہے, سلمان فارسی کا طریقہ ہے, عبد الرحمن بن عوف کا طریقہ ہے. عزیزان گرامی قدر حضور کے سارے صحابہ نے مولا علی کو چاہا ہے. بات کہاں سے چلی, جو چاہتا ہے وہی صحرا کھلتا ہوا دیکھنا چاہتا ہے. دوست کی شادی, شادی میں لوگ یہاں نہیں ناچتے, حیدرآباد آپ آ جائیں پوری شادی کی دھوم دوست مناتے ہیں. جتنی دھوم ہوتی ہے نا شادی کی پوری دوستوں کی طرف سے کیا کیا کرتے ہیں, دوست باجے لاتے ہیں, ناچتے ہیں, دھوم مچاتے ہیں, غلط ہے. مگر دوست اپنا حق ادا کرتے ہیں, پسینے میں بھیگ جاتے ہیں, شروانی بھیگ جاتی ہے, اتنا ناچتے ہیں کیوں؟ تو بولتے میرے دوست کی شادی ہے, آج میرا دوست دولہا بنا ہے. عزیزان گرامی قدر جو چاہتا ہے وہی خوش ہوتا ہے نا. اب آپ ذرا دیکھیں مولا علی کو ابو بکر صدیق کتنا چاہتے ہیں, عمر فاروق کتنا چاہتے ہیں, کتنا چاہتے ہیں. تو حضرت مولا علی کام کر رہے ہیں اور حضرت علی چھوٹے موٹے کام کر لیتے اتنا کہ کما سکیں اور اتنا کماتے کہ ایک مرتبہ کا کھا سکیں. کبھی جمع کرنا, سیونگ کرنا, پلاننگ کرنا, ہمارے پاس بہت ہوشیار ہو گئے لوگ, پانچ پانچ سال کی پلاننگ, دس دس سال کی پلاننگ, پندرہ پندرہ سال کی پلاننگ, اپنی پلاننگ, بچوں کی پلاننگ, بیوی کی پلاننگ, پلاننگ کرتے کرتے اچانک دنیا سے چلے جاتے ہیں. عزیز دوستو پورے کا پورا پیسہ دھرے کا دھرا رہ جاتا ہے. تو الغرض حضرت علی شیر خدا کام کر رہے ہیں, دو آئے, حضرت ابوبکر صدیق, حضرت عمر فاروق, کتنا چاہتے ہیں ذرا دیکھیے. آنے کے بعد کہا اے علی شادی کیوں نہیں کر لیتے؟ مولا علی نے کہا
मुझे बेटी कौन देगा? बेटी देने वाला सबसे पहले ये देखता है कि दामाद करता क्या है, दामाद कुछ कमाता है कि नहीं कमाता। पूरी दुनिया में यही है, आप बाहर जाएं तो बेटियों का तो फुल डिमांड है। हमारे यहाँ बेचारे बाप बेटियों के बाप जरा परेशान रहते हैं, मैंने अपनी आंखों से देखा है। आप कतर जाएं, सऊदी अरब जाएं, दुबई जाएं, वहां बच्ची वालों ने बोर्डों पर लिख रखा है कि ए दुल्हनो और ए बच्ची वालों, ज्यादा मेहर न तलब करो। अगर आप लोग ज्यादा मेहर पूछेंगी तो बच्चों के शादियां नहीं हो पाएंगी। हमारे पास बहुत से बच्चे बगैर शादी के बैठे हुए हैं, वहां बच्चियां फुल डिमांड में हैं, या उल्टा केस है इंडिया में। खैर, उन सारी बातों में गए बगैर, बेटी देने से पहले इंसान देखता है कि वो करता क्या है, उसके पैसे कितने हैं, उसका घर कैसा है, उसकी आमदनी क्या है। मौला अली शेर खुदा से अबू बकर सिद्दीक ने कहा, उमर फारूक ने कहा, अली शेर खुदा निकाह कर लीजिए। मौला अली ने कहा, भाई निकाह तो मैं कर लूंगा, अगर मुझे बेटी कौन देगा, बेटी कोई देगा तो ना निकाह करूं। इरशाद फरमाया, रसूलुल्लाह की शहजादी बीबी फातिमा जहरा के लिए रिश्तों की एक अंबार लगे है, सरकार रिश्ता सुनते ही रिजेक्ट मारते हैं, सुनते ही रिजेक्ट। मौला अली ने कहा, फिर मैं क्या करूं? इरशाद फरमाया, चलिए तो सही, पूछिए तो सही हुजूर से, हमारा यकीन है कि सरकार अपनी शहजादी आपको अता फरमाने वाले हैं। मौला अली शेर खुदा ने फरमाया, मुझे हिम्मत नहीं हो रही, फरमाया हम आपके साथ हैं। कहा रसूलुल्लाह का दरबार, फरमाया चलो तो सही। हजरत अबू बकर सिद्दीक, हजरत उमर फारूक, मौला अली तीनों मिलकर रसूलुल्लाह के दरवाजे पर पहुंचे। अजीज दोस्तों, दुनिया का दस्तूर क्या है? दरवाजे पर दस्तक दी जाती है, यही होता है ना। मदीने का दस्तूर क्या? हुजूर के दरबार का दस्तूर क्या? यहाँ आने के बाद दस्तक नहीं दी जाती, यहाँ आने के बाद बंदा खड़ा हो जाता है। खड़ा होने के बाद क्या होता है? अल्लाह फरमाता है, दस्तक दो तो बेवकूफ। ऐ अल्लाह बेवकूफ क्यों? दस्तक देना तो तरीका, आप घर को जाकर खड़े हो जाते, किसी के बेल बजाते हैं ना, नॉक करते हैं, दरवाजा खटखटाते हैं। हुजूर के दरवाजे पर अगर कोई नॉक करे, अल्लाह फरमाता है अगर कोई सदा दे, निदा दे, वो बेवकूफ है। ऐ अल्लाह, फिर वो क्या करे? अल्लाह ताला फरमाता है, नादानो, निदा उसको दी जाती है जो बेखबर हुआ करता है। ये मेरे मुस्तफा हैं, आमिना के पेट में थे तो लौह पर चलने वाले कलम की आवाज सुन लिया करते थे। अजीजाने ग्रामी कदर, मदीने में बैठे होते थे, बिलाल हबशी से फरमाया, बिलाल करते क्या हो, तुम्हारे कदमों की आहट में जन्नत में सुन रहा हूँ। हजरत बिलाल ने अर्ज किया, हुजूर मैं कुछ नहीं करता। इरशाद फरमाया, बिलाल मैंने जन्नत में अपने आप से पहले तुम्हें पाया है। बिलाल ने कहा, सरकारी आपका करम है। फरमाया, करते क्या हो? अर्ज किया, हुजूर मैं आगे कैसे जा सकता हूँ? इरशाद फरमाया, मैंने तुम्हारे चप्पलों की आवाज बिलाल जन्नत में सुनी है। बिलाल ने कहा, या रसूल अल्लाह, जब आप